राधे राधे दोस्तों। आप लोग फेसबुक पर कोई भी वीडियो देखने जाते हो तो स्क्रॉलिंग करने लग जाते हो, लेकिन स्क्रॉलिंग करने के टाइम आप लोगों का वीडियो का जो साउंड है वो सुनाई नहीं दे रहा है, वीडियो का साउंड प्ले नहीं हो रहा है। तो मैं आज का वीडियो में ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन के बारे में बताऊंगा। तो चलिए आज का वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए क्या करना होगा, पहले तो आप लोगों का फोन में जो फेसबुक एप्लीकेशन है उसको तो ओपन कर लेना। फेसबुक एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद फिर राइट साइड ऊपर में जो थ्री लाइन शो रहा है इसमें टच कर देना। टच करने के बाद फिर आप स्क्रॉल डाउन करो, क्या आना है यहाँ पर इस होगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी है, इसमें टच करो। देन सेटिंग्स में टच करो। टच करने के बाद फिर आप लोगों के सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अभी आप स्क्रॉल डाउन करके आओ। स्क्रॉल डाउन करके आने के बाद यहाँ पर शो होगा मीडिया। मीडिया में टच करो। टच करने के बाद फिर स्क्रॉल डाउन करके आओ। यहाँ पर ही जो शो रहा है ना, वीडियो स्टार्ट विद साउंड ऑन, राइट साइड में देखो A7 शो रहा है, इसको टच करो। टच करने के बाद ये तुरंत से इनेबल हो जाएगा। देन आप लोग कोई भी वीडियो को देखने जाओगे, स्क्रॉल करने टाइम आप लोगों का साउंड ऑटोमेटिक से प्ले होने लग जाएगा और कोई भी फेसबुक पर दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं आएगा और साउंड का भी प्रॉब्लम या दिक्कत नहीं आएगा। तो ये था आज का वीडियो। तो आज का वीडियो कैसा लगा जरूर से कमेंट करके बताना। वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को हाइप कर देना और इस टाइप से और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का घंटी को ऑल पर कर देना। राधे राधे।